हेलो गाइस, वेलकम बैक एंड इन टुडेज वीडियो हम लोग चेकआउट करेंगे ये कीबोर्ड। एक बार एक नज़र देखो इसे। क्या तुमको ये ब्यूटीफुल नहीं लगता? ये मेरा न्यू कीबोर्ड है एंड मैंने इसको कस्टम बिल्ड किया है। कस्टम मैकेनिकल्स कीबोर्ड के बारे में तुम लोगों ने भी सुना होगा, मैंने भी सुना था, लेकिन मैंने कभी खुद से कस्टम मैकेनिकल कीबोर्ड खुद का बिल्ड नहीं किया था। ये मेरा पहला कीबोर्ड है और ये एक खतरनाक ही कुछ बहुत ही भयानक और गहरा रैबिट होल है। और अगर तुम इस हॉबी में घुस गए तो मतलब जितना पैसा तुम पीसी में खर्च करते हो ना, 50,000, 60,000, 30,000, 40,000, उतना सिर्फ तुम एक कीबोर्ड में खर्च कर सकते हो अगर तुम इस हॉबी में घुस जाओ तो। बट ये उतना महंगा नहीं है। ये नॉर्मल तुम्हारा जितना कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड जितने का तुम्हारा आता है, ये उतने का ही है और ये मेरा कस्टम बिल्ड है। ठीक है, तो इसको देखो, बिल्ड करने में मेरे को हेल्प करी बैंगवुड ने। तो अगर तुम्हें बिल्ड करना है तो मैं सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर तुम लोग को सेम कीबोर्ड बिल्ड करना है या थोड़ा डिफरेंट तरीके से बिल्ड करना है तो आप लोग वो कर सकते हो। दूसरा, मैं इसके थोड़े तुम्हारे इंडियन ऑल्टरनेटिव्स दे दूंगा। अगर तुम्हें अमेजोन से बिल्ड करना है, ठीक है, तुम्हें बैंगवुड से यही वाला सेम ऐसा या इस टाइप का नहीं करना, तो तुम्हें उसका भी मैं एकदम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा बॉटम पे, वो चेक कर सकते हो ना। बाकी अगेन तुम लोग पूछोगे कि भाई मैं एक नॉर्मल कॉर्सेर का कीबोर्ड, मैं एक नॉर्मल कॉस्मिक बाइक का कीबोर्ड या फिर और किसी ब्रांड का कीबोर्ड भी तो बाय कर सकता हूँ। 8-9 हज़ार रुपए इस कीबोर्ड पे क्यों खर्च करने, क्यों एक कस्टम कीबोर्ड के पीछे अपना जो है वो दिमाग खराब करना है। तो सबसे पहला फायदा कस्टम कीबोर्ड का कि तुमको जो चाहिए तुमको वो मिलेगा। अब मैं अगर रेजर की तरफ जाऊं, कॉर्सेर की तरफ जाऊं, किसी और ब्रांड की तरफ जाऊं, क्या उनमें से कोई ब्रांड मुझे देगा जिसके अंदर मुझे डेडिकेटेड एरो कीज भी मिले, मुझे एक्स्ट्रा कुछ स्विचेस मिल जाए लाइक डिलीट, स्क्रॉल लॉक या फिर प्रिंट स्क्रीन और एक वॉल्यूम नॉब मिल जाए, ठीक है, और बाकी जो लेआउट हो वो स्टैंडर्ड हो? ठीक है, नहीं देंगे वो लोग। ज़्यादा से ज़्यादा 60% देंगे लाइक रेजर हंट्समैन मिनी। ठीक है, मुझे डेडिकेटेड एरो कीज मिलेंगी नहीं। ठीक है, मुझे गेमिंग करनी है, मैं डेडिकेटेड एरो कीज का बहुत यूज़ करता हूँ। मैं मूवी देखता हूँ या कुछ और कंटेंट कंजप्शन करता हूँ तो वहाँ पे फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड करने के काम आती है, वॉल्यूम अप डाउन करने के काम आती है और बहुत सारी चीज़ों में ये काम आती है। एरो कीज मेरे बड़े यूज़ किए हैं, ठीक है, वो मुझे देखने को नहीं मिलेगा। प्लस अगर मैं रेजर हंट्समैन या कॉर्सेर का या किसी और ब्रांड का जो है वो एक ब्रांडेड कीबोर्ड लेता हूँ, उनके पास कुछ ही ऑप्शंस होते हैं। लाइक रेजर के अपने स्विचेस हैं कि रेजर ग्रीन, रेजर रेड्स या समथिंग जो भी लिनियर्स उनके हैं। कॉर्सेर चेरी स्विचेस यूज़ करता है और या फिर उनके ऑप्टिकल जो स्विचेस हैं मुझे यूज़ नहीं करने, मुझे गेटरॉन चाहिए या फिर मुझे किसी और तीसरे ब्रांड का चाहिए स्विचेस। ठीक है, वो मुझे मेरी पर्सनल फील के ऊपर है, ठीक है, तो वो मुझे ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इसके अंदर जो है मैं वो चीज़ें कर सकता हूँ। प्लस की कैप तो चलो तुम रेजर में भी स्विच कर सकते हो, उसमें ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। कॉर्सेर में तुम की कैप स्विच कर सकते हो, बट इनके अंदर फीचर ये मिलता है कि तुम खुद से कस्टम बिल्ड कर सकते हो इनको। लाइक तुम्हें जो फ्लेवर्स चाहिए स्विचेस के अंदर की, तुमको टैक्टाइल चाहिए, तुमको लिनियर चाहिए, तुम खुद से लगा सकते हो सकता है तुमको जो है वो ये जो 4 स्विचेस हैं लाइक एरो कीज वाले, ये टैक्टाइल चाहिए तो चेरी ब्लू तुम इनको कर सकते हो। इन वालों को चेरी ब्लू कर दो, बाकी सबको चेरी ब्राउन कर दो। या फिर जैसे मैंने कर रखा है, जैसे अगर तुम फॉर एग्जांपल FPS गेम खेलते हो तो तुम WASD को जो है उसको तुम लिनियर कर सकते हो क्योंकि तुम्हारे मूवमेंट में काम आएंगे। या फिर तुम्हारा R या फिर वेपन स्विच करने के लिए 1 2 3 4 इनको तुम लिनियर कर सकते हो ताकि तुम जल्दी जल्दी उनको दबा सको। और जब तुम टाइपिंग करोगे या जब तुम कुछ और काम करोगे तुम बाकी कीबोर्ड को चेरी ब्राउन या कोई और टैक्टाइल स्विच में जो है वो चेंज कर सकते हो या फिर रख सकते हो। तो तुम्हारा एक कस्टम एक थीम बनता है, एक टेस्ट के हिसाब से। लाइक हम लोग कस्टम बिल्ड कर किस लिए करते हैं पीसी में कि मैं जिस ब्रांड की रैम चाहूँ मैं लगा सकता हूँ, मैं जितने फ्रीक्वेंसी की रैम चाहूँ मैं लगा सकता हूँ, मैं जिस ब्रांड का ग्राफिक कार्ड चाहूँ लगा सकता हूँ, मैं जिस ब्रांड का मदरबोर्ड चाहूँ मैं लगा सकता हूँ। अपने हिसाब से पावर सप्लाई, अपने हिसाब से कैबिनेट, अपने हिसाब से लुक्स जो है वो उसके RGB नॉन RGB चाहिए, मुझे व्हाइट थीम पीसी बिल्ड करना है, ब्लैक एंड व्हाइट करना है, आई कैन डू दैट। ठीक है, वो मुझे कस्टमाइजेशन चाहिए। तो सेम चीज़ जो है वो यहाँ पे तुम्हें मिलेगी अगर तुम कस्टम बिल्ड करते हो और इसीलिए मैंने ये बिल्ड करा। लाइक मैं एक एनीमे फैन हूँ, ठीक है, और मुझे ऐसा कीबोर्ड चाहिए था। अब मैं ऐसा कीबोर्ड रेजर या कॉर्सेर से तो नहीं ले सकता, वो लोग तो नहीं देने वाले। उनके कीबोर्ड में लगा के मैं इसको स्विच कर सकता हूँ बस, मतलब की कैप्स को, ठीक है, बाकी चीज़ें मुझे कस्टमाइजेशन मिलेंगी नहीं। सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड कैसे किया। ठीक है, तो इसके लिए देखो सबसे पहले चाहिए रहता है कि तुमको एक, अगर मेन कस्टम कीबोर्ड के बारे में नहीं पता तो मैं उसके बारे में कभी और डिटेल वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया एक फ्रेम या फिर मैं बोलूँगा एक बॉडी या जो भी एग्जैक्ट नेम तुम्हें बोलना हो तो ये काइंड ऑफ एक PCB है विद बॉडी, मतलब विद तुम्हारा जो भी केस है, वरना तुम इसे सेपरेटली भी ले सकते हो ना। अगर तुम एकदम डीप कस्टम मैकेनिकल कीबोर्ड में जाओगे तो तुम्हारा फ्रेम या बॉडी जो भी है, तुम्हारा जो भी शेप है कीबोर्ड का वो अलग आता है, तुम PCB अलग से लेते हो एंड देन उसके बाद तुम और चीज़ें लगाते हो। बट ये जो है तुम्हें सब कुछ बना बनाया मिल रहा है, ठीक है। तो ये था गैमा की या गैमा के जो भी प्रोनाउंशिएट करते हैं इसको, उसका LK67 ये मैंने लिया, हॉट स्वैपेबल PCB इसकी। तो हॉट स्वैपेबल PC का मतलब ये कि अगर तुम इसके ऊपर जो है अपने खुद के स्विचेस लगा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे जो स्विचेस इसके लिए चूज करे थे वो मैंने चूज करे थे गेटरॉन रेड्स। और गेटरॉन रेड्स मैंने इसलिए चूज करे बिकॉज मैं लिनियर स्विचेस ट्राई करना चाहता था ऐसी, और गेटरॉन के जो स्विचेस वो थे गेटरॉन रेड्स वो मेरे बजट के अंदर आ रहे थे तो वो मैंने ले लिए, ठीक है। एंड
इसके लिए देखो सिंपल सी चीज़ है, कीबोर्ड का फॉर्म फैक्टर तुम देख सकते हो। इसमें तुम्हें ढंग से दिखेगा नहीं तो मैं इसी में दिखा देता हूँ तुमको, ठीक है। कीबोर्ड का फॉर्म फैक्टर जैसे कि तुम देख सकते हो 67-68% का ये कीबोर्ड है। इसके अंदर तुम्हें जो है वो वॉल्यूम नॉब वगैरह मिल जाएगा, डेडिकेटेड एरो कीज मिल जाएंगी जो कि मुझे पर्सनली चाहिए थी। मुझे वो एकदम जिसमें एरो कीज एकदम मिक्स रहती है ना 60% कीबोर्ड में, वो मुझे नहीं पसंद। प्लस इसके अंदर सेपरेट डिलीट का बटन है यहाँ पे, जो कि मुझे बहुत चाहिए था। मुझे यहाँ पे वैसे स्क्रॉल लॉक भी चाहिए था, सॉरी प्रिंट स्क्रीन का भी बटन चाहिए था ऊपर में, बट वो मैं इन दोनों में से किसी एक को मैप कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये जो है वो इस टाइप का तुम्हें लेआउट देखने को मिलेगा। और कीज मैंने जो है वो जैसे तुम्हें बोला गेटरॉन रेड्स यूज करें। और जो की कैप्स है इसका भी देखो मैं तुम्हें नाम दे दूंगा, ये काइंड ऑफ एक बहुत ही ब्यूटीफुल लुकिंग की कैप्स हैं, ठीक है। और मैंने ये ऑर्डर इसलिए करी बिकॉज तुम जानते हो जैसे कि तुम्हें दिख भी रहा होगा मैं एनीमे फैन हूँ, और ये काइंड ऑफ थोड़ा तुम्हें इसके अंदर तुम्हें जैपनीज जो सब टेक्स्ट है वो देखने को मिलेगा एंड काफ़ी कूल लुकिंग था। ऑल्दो मैं चूज़ कर रहा था कि जो मेरा कीबोर्ड का जो बॉडी है, जो ये तुम्हें वाइट दिख रही है लाइक ये बॉडी, ठीक है, ये भी पिंक हो, ठीक है। बट वो पिंक वाला कलर जो था वो आउट ऑफ स्टॉक हो गया, तो मैंने वाइट के साथ लिया, और वाइट के साथ भी अच्छा लग रहा है लाइक काइंड ऑफ देखना चाहो तो। और मैं चाहूँ तो इसके ऊपर कोई और की कैप्स भी लगा सकता हूँ जो मुझे पसंद आए, और वो है ना। इसकी पूरी टोटल कॉस्ट की अगर मैं बात करूँ तो ये मुझे अराउंड 10K का पड़ा। और ये पूरा का पूरा वायरलेस है, 8GB है, और वायरलेस में वाईफाई एंड ब्लूटूथ दोनों सपोर्टेड है, टाइप सी से चार्ज होता है एंड 8GB है। इसके कुछ कॉन्स है वो सब मैं तुम्हें जो है बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड प्रोसेस की। तो देखो इसकी जो है तुम्हें पूरी पीसीबी बेयर पीसीबी मिलेगी, तुम्हें सारे इसके अंदर स्विचेस जो है माउंट करने पड़ेंगे, जो कि हॉट स्वैपेबल में तुम्हें करने ही पड़ेंगे ना। माउंटिंग के लिए भी जो है तुम्हारा अलग अलग पिन्स रहती हैं, लाइक 3 पिन माउंटिंग हो गई तुम्हारी, या फिर तुम्हारा जो है वो 5 पिन वाला जो माउंट्स है वो रहता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो है वो नॉर्मल 3 पिन स्विचेस मैंने यूज़ करे हैं गेटरॉन के, और तुम्हें जो है वो नॉर्मली स्विचेस को मैनुअली अंदर स्विचेस में लगाना है, जैसे कि तुम की कैप इंस्टॉल करते हो, बहुत ईजी प्रोसेस है। अगर थोड़ी बहुत तुम्हारी पिन्स मुड़ भी गई तो तुम उनको हाथ से सीधा कर सकते हो, और पिन्स मुड़ना बहुत ही एक कॉमन चीज़ है इसमें। मेरी तो लगभग, मैं तुम्हें अगर एक रफ आइडिया दूँ तो इसके अंदर लगभग मेरी 10% 20% कीज तो जो है वो मतलब आई मीन उसकी जो पिन्स होती हैं वो बैंड थी, क्योंकि वो आते इस तरीके से है पैकेज के अंदर, तो वो बैंड होना उनका जो है वो बहुत ही ईजी हो जाता है। तो लेकिन उनको तुम आराम से हाथ से सही कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक हो जाती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन वो ये कि जितनी कीज तुम्हारे कीबोर्ड में है, जितनी तुम लगाने वाले हो, उससे तुम 5-10 कीज एक्स्ट्रा ही लो, एक्स्ट्रा ही बाय करो तो अच्छा है। लाइक अगर तुम एक 60% कीबोर्ड बिल्ड कर रहे हो तो तुम देखना है कि तुम अराउंड 80-90 कीज जो है अराउंड बाय करके रखो, या एक तुम 100 जो भी तुम्हारा 108 की 107 कीज का जो तुम्हारा लेआउट होता है, अगर तुम पूरा फुल साइज कीबोर्ड बिल्ड कर रहे हो तो तुम 120-25 कीज इस टाइप से थोड़ी एक्स्ट्रा बाय करो, ताकि अगर कुछ खराब हो जाए, क्योंकि उनमें से कुछ हो सकता है खराब निकले, ठीक है, तो उनमें से तुम उनको रिप्लेस कर सको। मेरे पास जो था, मेरे पे 3 कीज एक्स्ट्रा थी, बस 3 की ज़्यादा ली थी मैंने, तो बड़े किस्मत के साथ मेरे जो सारी कीज जो है वो चल रही हैं। एंड की कैप्स ना, की कैप्स के भी अलग अलग प्रोफाइल्स होती है। मेरी की कैप की जो प्रोफाइल तुम्हें स्क्रीन पे दिख रही होगी, क्योंकि बहुत सारी है, मुझे नाम याद नहीं है इनके। आई थिंक XD होता है तुम्हारा, ऐसे होता है, नॉर्मल चेरी प्रोफाइल होता है, एंड अलग अलग प्रोफाइल्स होती हैं। और उस प्रोफाइल का मतलब है कि जो तुम्हारी कीज़ है ना, ये देखो किस तरीके से है। लाइक मेरी कीज़ तो देख तुम्हें दिख रही होंगी अगर, तो ये सारी की सारी इक्वल है, लाइक एक बराबरी में। लेकिन ना किसी किसी कीबोर्ड में क्या होता है कि उनकी जो प्रोफाइल है कीबोर्ड की, उसमें ये होता है कि जो ऊपर के 2 रो है और नीचे के 2 रो है वो काइंड ऑफ उठी हुई रहती है, बीच की जो रो है वो ऐसे काइंड ऑफ उनकी हाइट कम होती है, तो वो काइंड ऑफ इस तरीके से एक कर्वेचर टाइप बनाती है, जिससे तुम्हारा टाइपिंग अलग होता है। किसी किसी में रहता है कि वो काइंड ऑफ ऐसे स्लांट टाइप में रहती है, तो अलग अलग उनकी प्रोफाइल्स होती है, ठीक है। वो तुम अपने कंफर्ट के हिसाब से ले सकते हो। ये जो है वो तुम देख सकते हो, एज मैंने शो किया तुमको कि ये पूरी की पूरी जो है वो सारी सेम है। इस की का कीबोर्ड का जो मैंने ये बॉडी लिया, इसके अंदर देखो कई कॉन्स भी हैं। पहला कॉन तो यही है कि इसके अंदर तुम्हें कोई वो नहीं मिलेगा, आई मीन इसकी हाइट रेस करने के लिए कोई पीछे फीट्स इसके जो है वो नहीं मिलेंगे तुम्हें, ये सबसे बड़ा कॉन इसका मुझे लगा। और दूसरा कॉन ये कि ऑल्दो ये एक 8GB कीबोर्ड है, जैसे तुम्हें दिख भी रहा होगा, लेकिन अगर तुम यहाँ पे 8GB देखोगे तो तुम्हें बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी, बिकॉज बहुत डल 8GB है, ठीक है। हो सकता है मैंने की कैप्स ही ट्रांसलूसेंट यूज़ करी, मतलब इनमें तुम्हें शाइन थ्रू नहीं होगा ये, ठीक है, 8GB नहीं दिखेगी, बट स्टिल बहुत डिम 8GB है इसकी। बाकी तो इसका और कोई कॉन मुझे लगा नहीं। प्लास्टिक बॉडी है, बट प्लास्टिक बॉडी से तुम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, इसके अलावा इसका और कोई कॉन नहीं है। मुझे सब कुछ बढ़िया लगा, की कैप्स वगैरह जो भी है सब कुछ है, प्राइस के हिसाब से अच्छा है। और ऊपर से जाकर तो जब तुम कस्टम बिल्ड करते हो ना, तो तुम्हें उतना 8GB चाहिए भी नहीं होता। लाइक तुमने बहुत कम ही देखा होगा कि कस्टम कीबोर्ड में कोई 8GB ऑन करता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग व्हाइट बैकलाइट यूज़ करते हैं, क्योंकि ऐसी की कैप्स जो मैंने यूज़ करी इसमें कौन 8GB जलाना चाहेगा। बट स्टिल एक कॉन था, मैंने मेंशन कर दिया। और बाकी यहाँ पे तुम देख सकते हो ब्राइट है, मतलब काफ़ी ब्राइट है, लेकिन यहाँ पे देखो तुम्हें दिख ही नहीं रहा होगा कि 8GB इवन ऑन भी है, ठीक है। इन पर्सन तुम देख सकते हो हल्का फुल्का कि ऑन है, बट कैमरे में तो नहीं दिखेगा तुम्हें कि ये 8GB इसकी ऑन है। तो ये इसका कौन है। बाकी
कीबोर्ड जो है वो काफ़ी अच्छा है और उसके ऊपर देखो मैं जो है वो एक मॉडिंग करने वाला हूँ इस कीबोर्ड के ऊपर, जो कि और चीज़ें होंगी लाइक इसके अंदर फोम ऐड करना एंड डैम्पनर्स एंड स्टेबलाइजर्स वगैरह उसके ऊपर। मैंने अभी ये बेसिक गाइड ही इसलिए बनाई है बिकॉज मैं नहीं चाहता कि मैं इस वीडियो को ज़्यादा डिटेल्ड बनाऊँ। और ऊपर से इसका जो है वो एंड में तुम साउंड टेस्ट भी सुनना कि ये कितना मस्त कीबोर्ड है, इसका साउंड टेस्ट कैसा है, इनकी की कैप्स की जो है वो साउंड कैसी है। तो वो सब चीज़ें हैं, तो इसलिए जो है वो लोग कस्टम बिल्ड करते हैं। और इसकी एक बार साउंड सुनो, देख तुम एक बार साउंड सुनो, स्पेस बार सुनना ध्यान से। ठीक है, एक बार एंटर की सुनो। लाइक सुन रहे हो, लाइक साउंड सुनो एक बार, साउंड लाइक बाकी की सुनो। तो ये काइंड ऑफ एक बहुत ही अच्छा, मैं जिसे बोलूंगा ना, एक साउंड एक्सपीरियंस तुम्हें दे रहा हूँ। इसके अंदर मैंने अभी चीजें कस्टमाइजेशन करी भी नहीं है ना, कीबोर्ड के अंदर मैंने अभी कोई हाई फाई कस्टमाइजेशन नहीं करी। मैंने इसके अंदर अभी जो है वो स्विच इसके ल्यूब नहीं कर रखे हैं। मैंने इसके अंदर जो है वो स्टेबलाइजर्स जो होते हैं उनको ल्यूब नहीं कर रखा है। मैंने इसके अंदर कोई डैम्पिंग फोम या कुछ भी जो है वो ऐड नहीं कर रखा है, वो मैं फ्यूचर में ऐड करूंगा। ठीक है, और उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो आएगी तो वो अलग रहे, इसलिए मैंने इसके अंदर कुछ चीजें नहीं करी। ये स्टॉक आवाज है इसकी, स्टॉक। ठीक है, बिल्कुल कुछ नहीं छेड़ रखा, स्टॉक तुम्हें कैसे सुनाई देगा। और तुम खुद सुन सकते हो कि स्पेस बार इसका जो है वो बिल्कुल रैटल नहीं करता। रैटल का मतलब है कि अगर तुम हल्का सा ऐसे पूरा नहीं दबाओगे स्पेस बार को तो वो हिलता है, काइंड ऑफ इस टाइप से डोलता टाइप है। ठीक है, लाइक देखो उसको, ठीक है, कहीं पे हिल रहा है नहीं, पूरा स्टेबलाइजर मतलब पूरा स्पेस बार जो है वो स्टेबल है। ठीक है, लाइक तुम देख सकते हो। ठीक है, दबाओगे तो पूरा दबेगा लाइक दिस। ठीक है, तो बहुत ही एक ऑसम एक्सपीरियंस ही होता है कस्टम कीबोर्ड का। मैं बोलूँगा कि जिस प्राइस में तुम एक ब्रांडेड कीबोर्ड ले रहे हो, एक बार ट्राई करो। अगर तुम्हें ये सब चीज़ें पसंद आती है कि तुम अपना कस्टम कीबोर्ड बिल्ड करो, तुम्हें नारुतो थीम करना है, तुम्हें पोकेमॉन थीम करना है, बहुत सारी की कैप्स मिलती हैं, वो सब तुम कर सकते हो। तो सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में होंगे। अगर तुम सेम मेरी तरह ये वाला बनाना चाहते हो तो इनके ही मैं लिंक्स दे दूंगा, इन पार्ट्स के लिंक्स। अगर तुम्हें सेम इस टाइप के चाहिए, तुम्हें कोई और की कैप का सेट लगाना है, उसके ऊपर तुम लगा सकते हो। और इसका अमेजॉन ऑल्टरनेटिव अगर तुम्हें ऐसे ही बिल्ड करना है तो मैं उसके भी एकदम बॉटम में, डिस्क्रिप्शन के एकदम बॉटम में चेक करना है, मैं उसके भी लिंक्स दे दूंगा। अगर तुम्हें जो है वो यहीं पे ऐसी नॉर्मली बिल्ड करना है तो तुम वो भी कर सकते हो। बट ध्यान रखना कि हो सकता है जो इंडियन ऑल्टरनेटिव मैं बताऊँ उसके अंदर ये फीचर्स ना हो जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। तो अगर तुम्हें एग्जैक्ट ऐसा चाहिए यही फीचर्स वाले तो तुम्हें बैंगवुड से मंगवाना पड़ेगा। तो उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें। धन्यवाद, टेक केयर गाइस।